रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। वेदर रिपोर्ट कुछ इस तरह है कि आज 7 सितंबर सुबह के 8 बजे हैं और इस वक्त नंगर पार्कर मिट्टी के एरियाज़ में, इस्लाम कोट छाछरों के एरियाज़ में, थर के काफ़ी एरियाज़ में इस वक्त बारिशों का सिलसिला जारी है, जबकि सुबह से इनके अक्सर एरियाज़ में झोड़ाला मौसम है। जबकि अगर बात करें लो प्रेशर की, तो लो प्रेशर इस वक्त गुजरात राजस्थान में मौजूद है, जबकि लो प्रेशर का कुछ हिस्सा सुबह सिंध में मौजूद है, सुबह सिंध के मशरकी एरियाज़ में। जबकि आज दोपहर के टाइम सुबह सिंध के अक्सर एरियाज़ को ये लो प्रेशर कवर कर सकता है। सुबह सिंध के अक्सर एरियाज़ में मज़ीद बारिशें होंगी, जो कि हैदराबाद से ठट्ठा बदीन, शहदादपुर, उत्तर भारत, दादू, सेवन, जैकबाबाद के अक्सर एरियाज़ में मज़ीद बारिशें हो सकती हैं सुबह सिंध के मुख्तलिफ़ एरियाज़ में। जबकि अपना अगर बात करें ये बारिशों का सिलसिला जो कि मज़ीद अपना कल भी जारी रहेगा, जबकि ये बारिशों का सिलसिला 9 तारीख तक मुसलसल सुबह सिंध के मुख्तलिफ़ एरियाज़ में जारी रहेगा। अपना बदीन समेत ठट्ठा, कराची समेत हैदराबाद, शहदादपुर, दादू, सेवन, जैकबाबाद, मिट्टी, नंगर पार्कर, थर के अक्सर एरियाज़, उत्तर सिंध, मगरबी सिंध के काफ़ी एरियाज़ में मज़ीद बारिशें होंगी, जो कि 9 और 10 तारीख तक मुसलसल जारी रह सकती हैं। जबकि अगर इस वक्त की बात करें तो इस वक्त और आज थर के कुछ एरियाज़, नंगर पार्कर, मिट्टी, थर और उसके साथ साथ इस्लाम कोट छाछरों के कुछ एरियाज़ में आपको बताया कि बारिशें जारी हैं। जबकि कुछ घंटों में अपना मशरक़ी सिंध के काफ़ी एरियाज़, खिप्रो, मिरपुखास, टिगड़ी, उमरकोट, बदीन, मातली के काफ़ी एरियाज़ में कुछ घंटों में बारिश हो सकती है। जबकि आज दोपहर के बाद सुबह सिंध के अक्सर एरियाज़ में मज़ीद बारिशें होंगी और इंशाअल्लाह ताला न्यू अपडेट के साथ बाद में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।